السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. گزشتہ کلاسز میں ہم نے جو گرامر کے حوالے سے مختصر سی چیزیں پڑھی تھیں اور میں نے تمام شرکاء سے گزارش کی تھی کہ آپ کو جو کتابوں کا سیٹ دیا گیا ہے اس کے اندر تیسیر القرآن نامی کتاب کے اندر اس کی پوری تفصیل کیا ہے موجود ہے. ہم اس کو تفصیل اس لیے نہیں پڑھا رہے کہ عموماً گرامر کا جو پورشن ہوتا ہے وہ خشک ہوتا ہے اور زیادہ لوگ اس کو فالو نہیں کر پاتے تو پھر انہیں کیا ہوتا ہے مسائل درپیش ہوتے ہیں. جو بھی ہم پڑھ رہے ہیں گرامر کے اندر اس کو ہم انشاءاللہ معلم القرآن کے اندر مثالوں کے ذریعے قرآنی الفاظ کے ذریعے آپ کے ذہنوں میں بٹھائیں گے اور انشاءاللہ ہم اپنی بات کو لے کر آگے چلیں گے. میں دوبارہ ان چیزوں کو دہرا دیتا ہوں جو ہم نے اب تک پڑھی. ہم نے سب سے پہلے آغاز میں آپ کو بتلایا تھا کہ عربی زبان میں اسم کی تعریف تو وہی ہے جو انگریزی اور اردو زبان میں آپ کر رہے ہوتے ہیں. کسی شخص جگہ چیز کے نام کو اسم کہا جاتا ہے اور اس کی دو علامات آپ کو بتائی تھیں جو تقریباً تمام شرکاء کو اب زبانی یاد ہو جانی چاہیے. کون کون سی؟ جی نمبر ایک الف لام اور نمبر دو. اور اگر تھوڑا سا اور یاد کر لیں کہ الف لام شروع میں اور تنوین آخر میں, یہ دو علامات ہیں اور یہ دونوں علامات ایک ساتھ کسی اسم پر نہیں آ سکتی. اس سے اگلے اسٹیپ میں میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ اب ان اسماء کو مذکر اور مؤنث میں کس طرح کریں گے. ہم ہمارے پاس ایک علامت تھی کہ جن جن اسماء کے آخر میں کیا آ جائے گول تا آ جائے وہ سب کے سب کیا ہوں گے؟ مؤنث ہوں گے. تو یہ دو اسباق ہو گئے کہ ایک میں آپ نے اسم کو پہچانا, دوسرے میں آپ نے کیا کر لیا؟ مؤنث کو پہچانا. اور پھر میں نے بتایا تھا کچھ اسماء عربی زبان کے بولنے والے مؤنث بولتے ہیں لکھتے ہیں تو ہم ان کو فالو کرتے ہوئے پڑھیں گے. وہ انشاءاللہ بہت زیادہ تعداد میں نہیں ہے, تھوڑے سے اسماء ہیں, ریپیٹ ہوں گے بار بار, انشاءاللہ زبانی یاد ہو جائیں گے. پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ واحد, تثنیہ اور جمع دنیا کی تمام زبانوں کے اندر عموماً جو ہم استعمال کرتے ہیں انگریزی اور اردو میں واحد اور جمع کا تصور موجود ہے. ایک کے لیے واحد کا لفظ استعمال ہوتا ہے اور ایک سے زائد کے لیے جمع کا لفظ استعمال ہوتا ہے. عربی زبان میں جمع اور واحد کے درمیان ایک سٹیپ اور ہے جسے کہا جاتا ہے تثنیہ یا ڈول, اور اس کی میں نے دو علامات بتائی تھیں آپ کو. کیا بتایا تھا؟ آنے اور عینے. کوئی بھی اسم خواہ مذکر ہو خواہ مؤنث ہو اس کے آخر میں کیا لگا لیجئے؟ آنے. اور اسے کیا لگا, عین لگا دیں, کیا بن جائے گا؟ وہ تثنیہ کے لیے بولا جانے والا کیا ہو جائے گا؟ اسم بن جائے گا. اور یہ میں نے آپ آزاد کو لکھوا لیا تھا کہ یہ کیا ہیں, آنے اور عین. آپ کے ذہنوں میں ایک سوال پیدا ہوگا, میں مثال دے رہا ہوں. مثلا ہم نے بتایا تھا کہ واحد کیا ہے, کتاب عربی زبان کا کیا ہے؟ واحد ہے. جب اس سے ہم تثنیہ بنائیں گے تو کیا بنائیں گے؟ کتابان بھی بنا سکتے ہیں اور کتاب بین بھی بنا سکتے ہیں. عموماً عام شرکاء کے ذہن میں یہ بات ضرور آتی ہے کہ جب آپ کتاب ان سے کتابان بھی بنا رہے ہیں تو کتاب ان کے آخر میں تو کیا تھا؟ پیش ایک یا دو سے کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن جب آپ اسے کیا کر رہے ہیں تثنیہ بنا رہے ہیں تو باقی اوپر کیا ہوتا ہے؟ پیش کی بجائے کیا آ جاتا ہے؟ زبر آ جاتا ہے. تو عربی زبان میں کوآرڈینیشن کا بہت زیادہ خیال رکھا جاتا ہے, الفاظ کی ادائیگی پروسیشن کے لیے دو حروف کے درمیان کوآرڈینیشن کا. تو چونکہ یہاں پر آنے کا اضافہ ہم کر رہے ہیں جو ہم اس کے ساتھ ایڈ کر رہے ہیں, تو جب یہ الف آئے گا تو اب اس کے پہلے والے حق پر با پر پیش کا پڑھنا انتہائی مشکل ہے. پڑھیے کتاب و آنے پڑھنا کیا ہے؟ نسبتاً کیا ہے؟ مشکل ہے. اس کے بجائے کیا پڑھنا؟ کیونکہ الف کی کوآرڈینیشن کیا ہوتی ہے؟ زبر کے ساتھ. پیش کی کوآرڈینیشن ہوتی ہے واو کے ساتھ. یا کی کوآرڈینیشن کیا ہوتی ہے؟ زیر کے ساتھ ہوتی ہے. تو عربی زبان میں جہاں پر الفاظ کا کیا جاتا ہے پروسیشن کو آسان بنانے کے لیے بہت سارے اعمال کیے جاتے ہیں تاکہ اس کا تلفظ کیا ہو آسانی سے ادا ہو جائے. لہٰذا کتابوں سے کیا بن جاتا ہے؟ کتابان. قلموں سے کیا بن جائے گا؟ قلمان. اور جدار دیوار کو کہتے سے کیا بن جائے گا؟ جدارانے. دروازے کو کہا جاتا ہے بابن, کیا بن جائے گا؟ بابان. اور بے شمار الفاظ آپ کی کتاب تیسیر القرآن کے اندر بے شمار مثالیں ایسی کیا ہیں موجود ہیں. اور جو الفاظ آپ نے پڑھے ہیں, سبق نمبر ہم نے کتنے پڑھ لیے جی اس میں معلم القرآن میں؟ کتنے اسباق پڑھ لیے ہیں؟ پانچ اسباق پڑھ لیے. ان پانچوں اسباق میں جتنے بھی الفاظ ہیں
उनके आखिर में गोल ता है या नहीं है, उनके आखिर में क्या लगा सकते हैं आप, आने भी लगा सकते हैं और आईनी भी लगा सकते हैं। बात समझ में आ रही है ना जी, कोई मुश्किल बात? मैंने जमा के बारे में बताया था कि अरबी जबान में दो तरह की जमा होती है, बताया था नहीं बताया था गुज़श्ता क्लास में। एक जमा अरबी जबान की वही होती है जो रूल कवायद और उसूल के मुताबिक क्या होती है, बनती है। एक जमा अरबी जबान की वो है जो बग़ैर किसी उसूल के और कवायद के बनती है, उसे कहा जाता है, हमने नाम दिया था जमा मुकस्सर का। क्या नाम दिया था? और आपको मिसालें समझाया था कि आम तौर पे किसी चीज़ के तोड़ने के कोई ज़्यादा उसूल और कवायद जवाबित नहीं होते। या मसलन इमारत को तोड़ेंगे तो बस कहीं से भी तोड़ लें, बस तोड़ना है मकसद, तो तोड़ने के उसूल जमा मुकस्सर। लेकिन जमा मुकस्सर को हम तो, हमारी ज़बान अरबी ज़बान है नहीं, हम अरबी ज़बान से हमारा ताल्लुक भी बहुत ज़्यादा नहीं है। हमारी असल मादरी ज़बान तो गालिबान बड़ी मादों के साथ अंग्रेज़ी है। हमारी मादरी ज़बान क्या है? अंग्रेज़ी है। हमें उर्दू ज़बान से भी कोई लगाव नहीं, और अरबी तो आखिरत में देखी जाएगी, अल्लाह गफूर रहीम है। ये हमारे यहाँ आम से बात है कि अल्लाह क्या है, गफूर रहीम है। दो सिफात याद की हुई हैं, बाकी दो सिफात उसकी और भी हैं, वो कहार भी है, जब्बार भी है। और वो कह रहा है इन्ना बख्शा रब्बिका लशदीद, मेरी पकड़ क्या है, बड़ी सख्त है, और मेरी पकड़ में आओगे तो फिर दुनिया की कोई ताकत ना मुझसे छुड़ा सकती है। फिर तुम अल्लाह की ज़ात पर यकीन ना रखते हुए भी तुम्हें यकीन करना पड़ेगा कि अल्लाह की ज़ात क्या है, मौजूद है। तुम्हारा अकीदा कुछ भी हो, चाइना वाले भी अल्लाह की ज़ात पर, अब उन्हें पता है कि अल्लाह की ज़ात क्या है, मौजूद है या नहीं है। अल्लाह की ज़ात मौजूद है, वो इन तमाम अशिया को पैदा भी कर सकती है और तमाम अशिया को मिनटों में क्या कर सकती है, वो कुन फयकून ज़ात है। लिहाजा हमें कुरान से हमारा ताल्लुक चूँकि कमज़ोर है, लिहाजा अरबी ज़बान हमारी आम तौर पर इस्तेमाल नहीं होती। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला का शुक्र है कि हम उर्दू ज़बान बोलने वाले हैं, जिसका रस्मुल ख़त क्या है, अरबी ज़बान की तरह है। हरूफ़ तहज्जी भी तकरीबन वही हैं जो अरबी ज़बान के हैं, पढ़ते भी हम उसे हैं। लिहाजा हमें जमा, ऐसी जमा जो बग़ैर कवायद के है, उसको समझना इसलिए आसान है कि हमारे यहाँ भी वाहिद जमा का एक उसूल है। मसलन किताब की जमा क्या आती है आपके यहाँ? कुतुब आती है। कलम की जमा आती है अकलाम, आती है ना जी। बाब की जमा आती है अबवाब। नबी की जमा आती है अंबिया। रसूल की जमा आती है रसूल। नहर की जमा आती है अनहार, ये आता है ना जी। इस तरह फ़कीर की जमा क्या आती है? फुकारा, आती है ना जी। और फितना की जमा आती है फितन। ये आम तौर पर हम उर्दू ज़बान में, अरबी ज़बान में भी जमा मुकस्सर इन्हीं उसूलों के मुताबिक क्या होता है, तरतीब आती है। 70% कुरान हकीम में जो जमा मुकस्सर के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो वही हैं जो अरबी ज़बान में वाहिद से जमा बनाने के अंदर कुरान जो है इस्तेमाल होते हैं। उर्दू ज़बान में वही कुरान हकीम में इस्तेमाल हुए हैं। और आपको मैंने बार बार आपकी तरगीब के लिए, आपको जो है ना इस क्लास से जुड़े रहने के लिए कहता हूँ कि आप फिक्र नहीं कीजिए, हम आपको वो इतनी दफ़ा दोहराएँगे कि आपको ना चाहते हुए भी क्या हो जाएंगे, आप ना भी चाहें, आप कहेंगे मैं नहीं याद करना, फिर भी क्या हो जाएगा, आपको याद हो जाएंगे इंशाल्लाह। इतनी दफ़ा क्या होंगे, वो रिपीट होंगे, बार बार आएंगे और आपको क्या हो जाएंगे, हसबर हो जाएंगे। अल्लाह ताला हमें इस्तेकामत के साथ क्लास में बैठने की तौफीक अता फरमाए। आज भी हम दो अल्फाज, मेरे ख्याल से गुज़श्ता क्लास में नहीं हुआ था, वाउनून यानून हुआ था, नहीं हुआ था। आज दो अल्फाज और, ये हमारा जो ग्रामर का पूरा सबक है उसके अंदर किताब में, मैं उसे इंतहाई मुख्तसर अल्फाज में अलामात के जरिए यहाँ इसलिए लिख रहा हूँ ताकि हमारे शुरका बोर भी ना हो और पहचान मिले, और इंशाल्लाह इसकी पहचान उस किताब मुअल्लिमुल कुरान में हम इंतहाई आसानी के साथ क्या करेंगे। अरबी ज़बान में कवायद के मुताबिक जो जमा बनती है वो उन असमा की जमा होती है जिसमें हम किसी की अच्छाई या बुराई बयान कर रहे होते हैं। मसलन मुस्लिम, मुमिन, जाहिल, आलिम, सालेह, ये अल्फाज जो है इसकी जमा होती है। तरीका क्या है? दो अल्फाज आपने याद कर लें, किसी भी इस्म के आखिर में ऐसा वाउ नून और ऐसा या नून लगा दें जिसका रिदम ऊ ना या क्या हो, ई ना, तो ये अरबी ज़बान का क्या बन जाएगा, जमा बन जाएगा। क्या बन जाएगा जी? जमा बन जाएगा। मसलन अरबी ज़बान के अंदर एक मुसलमान को कहा जाता है मुस्लिमुन, या हम अलिफ लाम के साथ लिख लेते हैं अल मुस्लिम। किसको कहा जाता है? एक मुसलमान को कहा जाता है। दो के लिए हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा कि क्या लगाएंगे, आन लगाएंगे, जिसके आखिर में आन लगाएं तो क्या हो जाएगा, अल मुस्लिमान हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तो अल मुस्लिमान का मतलब क्या हो जाएगा जी? दो मुसलमान, एक मुसलमान, क्या हो जाएगा, दो मुसलमान। और
बहुत ज्यादा मुसलमान के लिए एक से ज्यादा दो से ज्यादा मुसलमानों के लिए क्या हो जाएगा, अल मुस्लिमून हो जाएगा। क्या हो जाएगा जी? अल मुस्लिमून हो जाएगा। बात समझ में आ रही है जी? एक मुस्लिम, दो मुसलमान, दो से ज्यादा मुसलमान, लेकिन ये सब के सब क्या है? मुजक्कर है। अब बताइए, एक कुरान पढ़ने वाले को क्या कहा जाता है? आलिम कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? जबान अरबी जबान में क्या कहेंगे? अल आलिम। क्या कहेंगे जी? लोग क्या कहेंगे जी? बहुत सारो क्या कहेंगे? बात समझ में आ रही है ना जी? एक अल्लाह के नबी को कहा जाता है अन नबी। बताइए दो को क्या कहा जाएगा? नबी जान। क्या लगा रहे? आने। और बहुत सारो क्या कहा जाएगा? नबी चूना कहा जाएगा। एक अल्लाह का नेक बंदा जो होता है उसे कहा जाता है अस्सालिह। क्या कहा जाता है? मुसलमान की सालिह किसे नेकी को कहते हैं? दो को क्या कहा जाएगा? बहुत सारो क्या कहा जाएगा? एक अल्लाह का शुक्र अदा करने वाले बंदे को कहा जाता है अश्शाकिर। क्या कहा जाता है? अश्शाकिर। तो हम यही कहते हैं जी, दो को क्या कहा जाएगा? अश्शाकिर। दो सालों क्या कहा जाएगा? अश्शाकिर। में आ रहे हैं जी। इसी तरीके से आपकी किताब में सफा नंबर बता दूँ ताकि आप आजाद के लिए क्या हो, आसानी हो घर पे जाकर आपको दोहराने में। तहसील कुरान जिन साहिबान के पास नहीं है उनको जो है ना असद भाई वक्त क्लास के बाद क्या कर देंगे, फराहम कर देंगे। देखें जी, सफ़ा नंबर 23 पर, 23 पर तहसील कुरान के तस्मिया डुअल दो के लिए बोली जाने वाली बहुत सारी क्या है मिसालें मौजूद हैं। और सफ़ा नंबर 24 पर दो से जायद के लिए बहुत सारी मिसालें क्या है मौजूद हैं। 24-25 में ये बहुत सारी मिसालें क्या है जी मौजूद हैं। आप हजरात से गुजारिश ये होगी कि घर जाकर इन मिसालों को क्या करना है, दोहराना है। बात समझ में आ रही है जी? देखिए, आज दूसरे या तीसरे सबक या चौथ कितनी क्लासेस हो रही है आने वाली, पांचवी क्लास है। पांचवी क्लास में आपको एक लफ्ज़ से पांच दीगर अल्फाज बनाना आएंगे। मैं अभी बताता हूँ मजीद कैसे। मसलन अगर मैं कहूँ अल मुस्लिमो, एक मुसलमान मर्द के लिए बोला जाने वाला इसम है, तो एक मुसलमान औरत को क्या कहा जाएगा जी? इसके आखिर में क्या लगा लेंगे जी? अल मुस्लिमा तो हो जाएगा। क्या हो जाएगा जी? अल मुस्लिमा तो हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अल बताया था नहीं अभी थोड़ी देर पहले, मैंने गुजारिश की थी कि गोल ता आखिर में लगा तो क्या हो जाएगा? बताइए दो को क्या कहा जाएगा? अल मुस्लिमा ताने हो जाएगा। क्या हो जाएगा जी? अल मुस्लिमा ताने। जज़ाकअल्लाह जी। थोड़ा आप हजरात थके हुए तो नहीं आज? अगर थके हुए तो छुट्टी कर लेते हैं। नहीं, और बहुत सारी मुसलमान औरतों को क्या कहा जाता है ये भी आज आप याद करेंगे। अल मुस्लिमात कहा जाएगा। जज़ाकअल्लाह। क्या कहा जाएगा जी? अल मुस्लिमात। यहाँ पर एक लफ्ज में और लिख लेता हूँ कि अरबी जबान में किसी जमा मुजक्कर के लिए कौन से दो अल्फाज इस्तेमाल करेंगे? ऊना भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इना मुस्लिमूना भी हो सकता है, मुस्लिमीना भी हो सकता है। और मुअन्नस के लिए क्या कहा जाएगा? मुस्लिमात कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा जी? बहुत सारे अल्फाज हम लेते। बताइए एक अल्लाह क्या जो है ना नेक बंदा, मैंने हमें थोड़ी देर पहले उसे क्या कहा जाता है? अस्सालिह। एक नेक औरत को क्या कहा जाएगा? दो नेक मर्दों को क्या कहा जाएगा? दो नेक औरतों को क्या कहा जाएगा? बहुत सारे नेक मर्दों को क्या कहा जाएगा? अस्सालिह। और बहुत सारी नेक औरतों को क्या कहा जाएगा? अस्सालिह कहा जाएगा। बात समझ आई? एक अल्लाह के सामने सजदा करने वाले मर्द को कहा जाएगा अस्साजिदु। क्या कहा जाएगा? एक औरत को क्या कहा जाएगा? अस्साजिदु। तो दो को क्या कहा जाएगा? अस्साजिदा तान। क्या कहा जाएगा? और दो सानी को क्या कहा जाएगा? एक अल्लाह का जिक्र करने वाली औरत को क्या कहेंगे? जिक्र करने वाला जाकिरा। क्या कहेंगे जी? जाकिरा। दो को क्या कहा जाएगा? दो सानों को क्या कहा जाएगा? अल्फाज हैं आप ले लीजिए और के आखिर में क्या कहेंगे? एक कुरान हिफ्ज करने वाले को आप लोग क्या कहते हैं उर्दू जबान में जी? आप क्या कहेंगे अरबी जबान में? हाफिज। दो को क्या कहा जाएगा? अल्हाफिज। दो सारों क्या कहा जाएगा? एक हिफ्ज करने वाली को क्या कहा जाएगा? दो को क्या कहेंगे? दो सारों क्या कहा जाएगा? हाफिजात कहा जाएगा। जज़ाकअल्लाह। यही उसूल है। कितने अल्फाज हो गए? पहली क्लास में अलिफ लाम और तनवीन, दूसरी में क्या आया? गोलता। तीसरी में क्या आया? वाव नून या नून अलिफ ता। कुरान हकीम, अरबी जबान, फा,
हदीस की हो, शेर व शायरी की हो, तमाम अरबी जबान के अंदर वाव नून और या नून जमा मुजक्कर के लिए और अलिफ व ता जमा मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होने वाला लफ्ज़ है। इसके आखिर में जबर हो, जेर हो, पेश हो, एक हो, दो हो, उससे इसके माना पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मुस्लिमातु हो, मुस्लिमातिन हो, मुस्लिमातम हो, माना पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जिस तरह मुस्लिमूना हो, मुस्लिमीना हो, उससे इसके माना पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मुस्लिमूना का मतलब बहुत सारे मुसलमान मत, और मुस्लिमीना का मतलब भी क्या है? तो फिर आपका सवाल ये होना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये एक ही दफ़ा इस्तेमाल कर लेते, एक ही तरह मुस्लिमूना कर लेते, मुस्लिमीना क्या जरूरत थी? तो ये अरबी जबान के कवायद के चंद उसूल हैं जो आगे जाकर इंशाल्लाह आएंगे, वहाँ पर आपको इंशाल्लाह हम समझा देंगे। इस वक्त इतनी बात काफ़ी है कि बहुत सारों के लिए क्या होता है, मुस्लिमूना वाउन यानून और बहुत सारे मुअन्नस के लिए क्या इस्तेमाल होता है, आप एक मुअन्नस के लिए क्या होती है, गोलता। ये हमारे चार से पाँच असबाब का टोटल खुलासा है जो आपकी तफ़सीर कुरान के अंदर क्या है, मौजूद है। अगर आप अजान से क्या करेंगे, रिपीट करेंगे। हमने असल में इस तरह थोड़ा सा पैटर्न चेंज किया है, जो शुरका हमारे साबिका यहाँ मौजूद है उनको अंदाज़ा होगा। हम कोशिश कर रहे हैं कि कवायद और उसूल जो रूल्स हैं वो बहुत मुख्तसर अंदाज में, आसान अंदाज में आपको समझा दिए जाएँ और उसकी प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करा दी जाए। जब आप अल्फाज को पहचान लेंगे और आपके पास वोकेबलरी आ जाएगी तो आपको उसके मानी आगे चलने में कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। अब चलते हैं जी अपने सबक की तरफ। सबक नंबर 6 में अल्फाज है जी, मेरे साथ तमाम शुरका इंशाल्लाह दोहराएंगे ना जी कि नहीं? चलो जी मेरे साथ दोहराएंगे जी। पहला लफ्ज़ क्या है जी? अलमाल। उसके बाद क्या है जी? अल-इल्म। उसके बाद अल-कबीर, अल-क़ियामा, अल-इस्लाह, रमज़ान, अल-खश्या, कुरैश, अन्नास, अस-सुबह, अत-तक़्वा, अन-नजाह, अज़ीना, अत-ताअ, अद-दीनार। इन तमाम अल्फाज को पहले इसमें यह पहचानना है कि ये सब के सब अरबी जबान में इसम नाउन कहलाएंगे या नहीं कहलाएंगे जी? क्यों कहलाएंगे जी? सब के शुरू में क्या आया हुआ है? अब हम अलिफ लाम को हटाकर सब के आखिर में तनवीन क्या करेंगे, मिलकर पढ़ेंगे, दोहराएंगे। ये क्लास मॉन्टेसोरी की क्लास है ना जी, तो सब क्या करेंगे, दोहराएंगे। बड़ी माजर के साथ जो है ना, आप आज़ाद कहेंगे कहाँ आगे बैठा दिया, वकील साहब कह रहे हैं मैं तो वहाँ जज के सामने खड़ा होकर बात करता हूँ, यहाँ पर आपने क्या पहली का बच्चा बनाया हुआ है, तो मसला ये है कि यहाँ पढ़ना पड़ेगा। इसको क्या पढ़ेंगे जी? मालुन। इसको क्या पढ़ेंगे? कबीरुन। पढ़िए जी। रमवानुन, खशियतुन, कुरैशुन, अन्नासु, अस्सुबहु, अत्तक्वा, अन्नजात, ज़ीनतुन, ताअतुन, दीनारुन। आप अलिफ लाम हटाएं, आखिर में तनवीन पढ़ लें। अलिफ लाम मौजूद होगा तो आखिर में तनवीन नहीं पढ़ेंगे। कुछ अल्फाज ऐसे हैं जिनके आखिर में तनवीन नहीं आती, वो इंशाल्लाह अगले मरहले में। अगला सवाल मेरा ये है कि जी इन अस्मा में से कौन कौन से अस्मा को हम मुअन्नस शुमार कर सकते हैं? जी मोहतरम, हाँ जी दोहराएँ। नंबर 1 क्या है जी? अल-क़ियामा और अल-खशिया और जी निजात और ये सब के सब क्यों मुअन्नस है बेटा? सब के आखिर में क्या है? गोलता है, और इस वजह से ये सब के सब क्या हैं? मुअन्नस हैं। अब अगर हम आप हजरात से पूछें कि माल के माना सबको मालूम है तो आप कहेंगे ये सारी ज़िंदगी इस काम में लगी है जो है ना, और आप कहते हैं माल के माना, तो उसके माना तो मेरे ख्याल से मसला ही है ना। इलम के माना भी सबको क्या है जी? कबीर जानते हैं नहीं जानते? किसे कहते हैं जी? बड़े को। दोहराएंगे जी, क़्यामा क़्यामत का दिन, इस्लाह हम सब को अपनी इस्लाह करनी चाहिए, रमज़ान बरकतों का महीना, और अभी जो है ना रबी उसानी आखिर में, और उसके बाद क्या है? रजब और शाबान, और इंशाअल्लाह रमज़ान। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम जब रजब का महीना शुरू होता था तो दुआएं मांगा करते थे कि अल्लाह मबल्लिगना रमज़ान, ए अल्लाह हमें रमज़ान मुबारक की क्या कर दे, बरकतों से क्या कर दे, मुस्तफ़ीद फरमाइएगा, और इंशाअल्लाह रहमतों और बरकतों का यह महीना। दुआ करते कि अल्लाह ताला हम सबको भी क्या करें, नसीब फरमाए जी। अलिफ लाम नहीं लगा हुआ तो जो है ना जी, अब कोशिश ये है कि कुछ अल्फाज में लगेगा, कुछ में नहीं लगेगा। किताब में लगा हुआ है क्या?
नहीं लगा हुआ तो आपने भी नहीं लगाया, ये छोड़ दें उसे जो है ना। इस वक्त अलिफ लाम और उसके दो अलामत हैं, अगर नहीं है तो आखिर में तनवीन लगा देंगे, कुछ लगेगा कुछ नहीं लगेगा, ताकि दोनों चीज़ें सामने आती रहें। लोग जो है ना बिल्कुल एक ही उस पैटर्न पर चल जाएंगे ना, अलिफ लाम बैठ जाएगा तनवीन रह जाएगी। आगे चलेंगे जी अलखशिया, बात समझ में आई जी? मैंने बताया था वकील साहब, इस वक्त नहीं बताना चाह रहा थोड़ा सा, अगर आपको मैंने बताया था ना कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो प्रॉपर होती हैं, प्रॉपर नेम जो होते हैं, कामन नाउन प्रॉपर नाउन जो पढ़ाया था आपको मैंने बताया था, कुछ चीज़ें क्या होती हैं पहले से क्या होती हैं प्रॉपर नाउन होती हैं, तो उनको मज़ीद प्रॉपर नाउन में तब्दील नहीं किया जा सकता, जो मारिफा है वो मारिफा ही रहेगा। रमज़ान और कुरैश पहले से ही क्या है, मारिफा है। कुरैश एक कबीले का नाम है, रमज़ान एक ख़ास महीने का नाम है, मक्का एक ख़ास शहर का नाम है। तो अब इनके शुरू में अलिफ लाम लगाना जायज़ नहीं है, ठीक नहीं है, उसूल नहीं है, इंशाल्लाह ये आगे आएगा आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह। खशिया किसे कहते हैं जी? डर को। कुरैश एक मशहूर कबीला, कौन ताल्लुक़ रहता था कुरैश से जी? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कबीला। अन्नास के माने क्या है जी? हमारे यहाँ आम तौर पर अवामुन्नास का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। अस्सुबह सबको मालूम है तक्वा, परहेजगारी को, नजात निजातम कहते हैं, अज़ीना ताअत के माने हमारे यहाँ उर्दू ज़बान में इताअत कहा जाता है, और दीनार एक ख़ास किस्म की करेंसी, आजकल इसको क्या कहते हैं आप लोग, डॉलर कहते हैं। दीनार तो अलग है लेकिन हम डॉलर को ज़्यादा जानते हैं। अस्साह दोहराएंगे जी, अल मजनून, अल जिन, अस्साजिद, अर्राकिअ, अर्रूह, अल हिसाब, अल फज़्ल, अल फतह, अल यकीन, अल शक, المجرم الفريضة القرية التسبيح الجلال السرور الحجاب المستقيم المعذرة الشهادة। इन सब को भी इसम में शुमार कर लें या ना कर लें, अगर आपकी इजाज़त हो जी, क्या होगा? सब के सब क्या हैं? इसम में शुमार हो रहे हैं, क्योंकि इनके आखिर में आगाज़ में क्या हो रहा है जी? अलिफ लाम क्या है, लगा हुआ है। इनमें से कौन कौन से अस्मा मुअन्नस हैं जी? अत्तरीका, और जी फरीजा, जी हाँ, और जी अश्शहादा, अलमाजरा, अलकरिया, ये सब के सब क्या हैं जी? मुअन्नस हैं। अब आइए साहिर, उर्दू ज़बान में भी इस्तेमाल होता है सहर, और अरबी ज़बान में साहिर किसे कहते हैं? मजनून, जिन, सब हजरात जानते हैं जिन। साजिद किसे कहते हैं? सजदा करने वाला। राके, रूह किसे कहते हैं? फलां की रूह क्या हो गई, परवाज कर गई। हिसाब, हिसाबो किताब। अलफजल, हम कहते हैं हम सब पर अल्लाह का फजल है कि हम यहाँ कुरान की क्लास में मौजूद हैं जी। अलफत के माने क्या होते हैं जी? फतह। यकीन के माने क्या हैं? यकीन। शक के माना? मुजरिम। फरीजा, करिया, अरबी ज़बान में करिया भी इस्तेमाल होता है, और बस्ती को कहते हैं ये तस्बीह। हमें अल्लाह की क्या करनी चाहिए? जलाल जो है ना, जाह जलाल। अस्सुरूर, खुशी। हिजाब, पर्दा। अलमुस्तकीम, अलमाज़रा, माजरत, गोल ता के साथ यहाँ, और हमारे यहाँ उसको लंबी ता के साथ लिखा जाता है। अश्शहादा, गवाही को भी कहते हैं, और जो है ना शहादत को भी कहा जाता है। ये सब के सब अस्मा अगर अलिफ लाम हटा दिया जाए तो उर्दू ज़बान में आम तौर पे हम क्या कर रहे होते हैं? इस्तेमाल कर रहे होते हैं। लिहाजा हमारे पहले 11 असबाक, सबक नंबर, यूनिट नंबर एक के सबक नंबर एक से लेकर सबक नंबर 11 तक उन आम असमा पर मुश्तमिल हैं जो हम आम तौर पे इस्तेमाल करते हैं। इसके ज़रिए हम आपके जहन में वो वोकैबुलरी तकरीबन 500 अल्फाज की क्या करेंगे, बिठाएंगे, जिन्हें हम आगे जाकर मुख्तलिफ अल्फाज के साथ मिलाकर कुरान करीम के छोटे छोटे क़िताआत का तर्जुमा आपसे करवाएंगे, फिर इन छोटे क़िताआत को हम छोटे जुमले में तब्दील करेंगे, फिर छोटे जुमले से हम छोटी आयत पर आएंगे, और फिर इंशाल्लाह बड़ी आयत पर आएंगे, और तदरीजन हम कुरान हकीम के तर्जुमे को इंशाल्लाह करते चले जाएंगे, और आपको ख़ुद अंदाज़ा हो रहा होगा कि हम इंशाल्लाह कुरान हकीम के तर्जुमे की तरफ आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं। पहले 11 असबाक क्या हैं उसमें तकरीबन यही होगी। आगे चलें जी, देखें ये बात अलिफ लाम हो तो बुनियादी तौर पर उसके आखिर में क्या होती है? पेश, जैसे अल किताब, अर रहमान, अल हम्द। लेकिन जुमले में जब ये इस्तेमाल होता है तो बाज़ औक़ात ये पेश क्या होता है? ज़बर या ज़ेर भी बन जाया करता है। अल किताब से अल किताबा, अल किताब जो है ना हो जाता है, तो इससे इसके माना पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों होता है ये आगे तफसील के साथ खुद ब खुद इंशाअल्लाह आ रहा है जी।
अब ये जी दर्ज ज़ेल अल्फाज़ के अरबी आपने बताना है जी, पहले लफ्ज़ क्या है जी? अल माल किसे कहते हैं जी? माल को उर्दू ज़बान में भी कहा जाता है। इल्म किसे कहते हैं? इल्म को कहा जाता है अत तस्बीह, अल खशिया, कुरैश एक ख़ास कबीला। वैसे कुरैश कबीला का नाम इस वजह से पड़ा था कि कुरैश एक बहुत बड़ी मछली है जो छोटी मछली को खा जाती है, उसके नाम से क्या पड़ा था, ये कुरैश कबीला पड़ गया था। अन्नास के माने क्या हैं? लोग। अत्ता के माने क्या होंगे? इताअत। और असाहिर के माना जादूगर, और रूह के माना रूह, और अलफतह के माना जी कामयाबी, और जीना माना जीनत, और आखिरी लफ्ज़ क्या है जी? असुबह, सुबह के माने सुबह का वक्त। अब ये अल्फाज उर्दू में हैं, आपने इसको अरबी में ढालना है जी। पहला लफ्ज़ क्या है, क्या पढ़ेंगे इसको जी? अलमाल। और आगे चलिए जी, अलकियामा। आगे चलें जी, अलिता। आगे अल्लोग पढ़ लें जी, क्या ख्याल है? अल्लोग भी पढ़ लें कि नहीं? नहीं हो सकता क्योंकि जो है, हाँ जी। आगे क्या है जी? अल खशिया। तो ये अल्फाज उर्दू ज़बान के हैं, जैसे आपने वो करना है जो है ना, ये दोबारा वही अल्फाज आ रही। मैंने बताया था कि सवाल नंबर 4 से लेकर सवाल नंबर 5 आप हजरात ने ख़ुद करना है, क्योंकि ये उर्दू ज़बान के अल्फाज हैं जो आपने इस्तेमाल करने हैं। सवाल नंबर 6 भी आप हजरात ने ख़ुद करना है। अलबत्ता दर्ज ज़ैल कुरानी क़िताआत में आपने उन अल्फाज को हाईलाइट करना है, अंडरलाइन करना है, या उसे दायरे में लेकर आना है जो आज आपने पढ़ लिए हैं या अब तक हम पढ़ चुके हैं। कुरान करीम की पहली आयत है अल मालु वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया। इसमें आपने कौन सा लफ्ज़ पढ़ा है आज जी? क्या पढ़ा है जी? अल माल भी पढ़ा है जी। और क्या पढ़ा है जी? और इससे पहले ये पढ़ चुके हैं ना हयात, और उससे क्या पढ़ चुके हैं? दुनिया भी पढ़ चुके हैं ना, चार अल्फाज पढ़ चुके हैं ना, अल माल वल बनून ज़ीनत आज पढ़ा, हयात हमने गुज़श्ता सबक में पढ़ा, दुनिया भी हम पढ़ चुके हैं। ये सारे अल्फाज का माना अब आपको आ रहा है या नहीं आ रहा? अब करना क्या है, आगे जाकर हम क्या करेंगे, जब आप वाओ का सबक पढ़ लेंगे तो आप खुद बखुद इस पूरी क़िताए का तर्जुमा इंशाअल्लाह कर रहे होंगे। यही उसलूब है, यही तरीका है कुरान करीम को सीखने का। ये आगे चलें जी, वज़ादहू बस्तकन फिल इल्म वल जिस्म। इसमें क्या क्या पढ़ा है जी? इल्म और जिस्म। और ये इंशाअल्लाह आगे जाकर हम थोड़ा सा इसी किताब में फ़ी पढ़ लेंगे तो हम फिर फिल इल्म वल जिस्म का तर्जुमा कर रहे होंगे इंशाअल्लाह। आगे चलें जी, अदउकुम इलन नजाती। नजात का लफ्ज़ पढ़ा जज़ाकल्ला जी। आगे चले जी, फइन्नमा अलैकल बलागु व अलैनल हिसाब। हिसाब का लफ्ज़ पढ़ा है जी, फरीज़तम मिनल्लाह, फरीज़ा। व यअमुरूनन नास बिल बुख्ल जी, अन्नास ही पढ़ा, बुखल पड़ा था जी, बखीली को। वयकूलूना मता हादल फतह, फतह पड़ा जज़ाकल्ला। इन उरीदु इल्ला इस्लाह, इस्लाह पड़ा जज़ाकल्ला जी। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन, रमज़ान। और कुरान ही पढ़ चुके हैं जी आप हज़रात इंशाअल्लाह जी। वनुज़ीकुहु यौमल क़ियामति अज़ाबल हरीक, क़यामत पड़ा है और अज़ाब भी हम जानते हैं जी। मौइदुकुम यौमुज़्ज़ीना, ज़ीना पढ़ चुके हैं। लहुम मग़फ़िरतुन व अजरुन कबीर। तो इन 12 आयात में आप हज़रात ने जो जो अल्फाज पढ़ लिए हैं उसे अपनी अपनी किताब में आपने क्या करना है, हाईलाइट करना है, अंडरलाइन करना है, दायरे में ले लें जो आपको अच्छा लगे। मैंने बार बार गुजारिश भी की और कर रहा हूँ कि इस किताब को आपने ख़राब करना है, भरना है, इसमें लिखना है ये वो वाली किताब नहीं है बच्चों वाली, क्या किताब क्यों ख़राब हुई, इस किताब को भरना है, इस किताब को ख़राब करना है। इसमें जितना जितना आपने लिखना है उतना उतना आपको क्या होगा, ये अल्फाज याद होंगे और आपके जहन में बैठेंगे। पेंसिल से लिखें जी, हमारी तरफ से कलम से लिखें, दोबारा मिटाएँ फिर लिखें, जो है ना कोई मसला नहीं। ज़ाहिर है बाज़ औक़ात पेंसिल नहीं होती, हम जो है ना जेब में कलम वगैरह जो चीज़ होता है, इसको आपने क्या करना है, फिल करना है। और कोशिश करें कि क्लास के दौरान पहले मरहले में, चूँकि अभी अल्फाज कम है तो यहाँ पे कर लें, नहीं तो घर में कर लें, लेकिन इसको क्या करना है, हमने फिल करना है, ताकि ये अल्फाज जो हम ज़बान से दोहरा रहे हैं, आँखों से यहाँ पर क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, दोहरा रहे हैं, लिख रहे हैं, अब जब इसको लिखेंगे भी तो ये हमारी दिमाग की
किसी मेमोरी में जाकर ऐसा बैठ जाएगा, जैसे मैंने गुज़श्ता क्लास में आपसे गुजारिश की थी ना, अगर मैं आपसे कहूँ कि अपने 20 दोस्तों के नाम गिनवाएं तो आप दो चार के बाद अटक जाएंगे, लेकिन आपके 100 दोस्त बारी बारी आपके सामने से गुजरे तो आप सबको नामों से पुकारते हैं, क्योंकि आपको उनके सबके नाम जबान से अदा करना मुश्किल हो रहा है। लेकिन हज़ार दोस्त भी होंगे, सबको आप क्या करते हैं, बाई नेम जानते हैं। वजह ये होती है उनका नाम, उनकी शक्ल आपके जहन में क्या होती है, मौजूद। और आप फौरन ऐसे नहीं कहते कि भाई मजीद साहब को हमीद साहब या हमीद साहब को मजीद साहब, बहुत कम ही ऐसा हो रहा होता है। तो ये भी कुरान हकीम के अल्फाज हैं। ये जब आप कुरान पढ़ेंगे, जैसे ही आपके सामने लफ्ज़ आएगा तो फौरन दिमाग क्लिक करेगा और आपसे कहेगा कि वो जो लफ्ज़ आपने पढ़ा था वो यही तो है, हमने पढ़ा है, शक पढ़ा है, क़यामा पढ़ा है, हुज़्न पढ़ा है, ज़ीना पढ़ा है, ये सब के सब आपके सामने इंशाल्लाह आएंगे और आप इंशाल्लाह तर्जुमा पर आहिस्ता आहिस्ता कादिर होंगे। हमने गुजारिश की भी थी और आपसे कहा था कि जब तक आसान अल्फाज है तो हम एक से ज़ायद असबाक को भी क्या कर सकते हैं, लेकर चलेंगे, ज़्यादा लेकर चलेंगे, ताकि आगे जाकर जब असबाक तवील हों, एक्सरसाइज ज़्यादा हों, तो वहाँ पर अगर हमें कोई थोड़ा सा आहिस्ता भी चलना पड़े तो हम उसको क्या कर सकें, फिर अपने उसको बरकरार रख सकें। ये अल्फाज भी हम दोहराते हैं ये पहले और उसके बाद इसके माना पर आएंगे। सबसे सब पहले लफ्ज़ है जी अल्फासिक, अल-इस्तिग़फ़ार। अच्छा मैं देखें, ये अल्फाज उर्दू ज़बान में इस्तेमाल होते हैं, लेकिन उर्दू ज़बान में बाज़ औक़ात हम उसे सही अल्फाज या सही प्रोनाउंसिएशन से अदा नहीं कर रहे होते। हमें वो अल्फाज कुरान हकीम में सही अंदाज से पढ़ने हैं, क्योंकि उर्दू ज़बान में अगर हमने कोई लफ्ज़ गलत भी पढ़ दिया तो कोई मसला नहीं है ना जी। अगर हमने इसम को इसम पढ़ दिया तो कोई मसला नहीं है। अलिफ सीन मीम इसम आपका, इसमें ग्रामी क्या है, और अगर आपने उसको था पढ़ दिया अलिफ था मीम, तो उर्दू ज़बान में तो मसला नहीं है, लेकिन अरबी ज़बान में बड़ा मसला है। इसम के माने नाम है और इसम था के माने गुनाह है, तो क्या हो जाएगा माना, मसला आप लोग कहते ना काफ कल्ब, और उसको आप पढ़ ले कल्ब, माहिर अमराज कल्ब को आप माहिर अमराज कल्ब पढ़ दें, डॉक्टर साहब ही नाराज़ होंगे, बाकी कोई नाराज़ नहीं होगा कि आपने मुझे जो है ना अच्छे खासे माहिर अमराज जो है ना दिल से माहिर अमराज कुत्ता बना दिया। लेकिन अगर कुरान करीम में आपने कल्ब को कल्ब पढ़ दिया तो तर्जुमा क्या हो जाएगा उसका, कल्ब कहते हैं दिल को और कल्ब कहते हैं कुत्ते को। तो ये अरबी ज़बान में लफ्ज़ को उसके मखरज से अदा करना जो कारी साहब आपको पढ़ा रहे हैं बहुत ज़रूरी है। आगे चलते जी अल-फ़क़ीर अल-गनी। लेकिन दोनों अल्फाज आमने सामने आ रहे हैं, जब आप फ़कीर पढ़ेंगे तो गनी का माना खुद ब खुद क्या हो जाएगा, आपको मालूम हो जाएगा। अल-खियाना, अल-खबीस, अल-वली, अल-हाजा, अर-रन, अल-मकान, अर-रिज़वान, अल-अक्थर, ईसा, अल-वालिदा। इन 15 अस्मा में भी अक्सर अस्मा वह हैं जो उर्दू ज़बान में इस्तेमाल होते हैं, जो निस्बतन नए हैं हमारे लिए, उसका हमने उर्दू तर्जुमा सामने क्या कर दिया है, लिख दिया है। लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो आपके लिए वो सारे के सारे जो हमने से नया नहीं समझा आपके लिए भी वो नया ना हो। हो सकता है आपने पहली बार सुना हो तो आप उसे ज़रूर हाईलाइट करें और उसे अंडरलाइन कर दें, ताकि जब आप किताब खोलें तो आपकी पहली नज़र उन अल्फाज से पढ़े और आपके दिमाग में उनका तर्जुमा आ जाए। इन अस्मा में से कौन कौन से अस्मा मुअन्नस शुमार होंगे, ज़रा गिनिए जी, शुरू से लाइन से पढ़िए जी। अल-खियाना और क्या है जी, अल-हाजा और क्या है जी, अल-वालिदा। अगर आपसे कोई सवाल कर ले क्यों मुअन्नस है, तो आपका जवाब क्या होगा, सब के आखिर में क्या है, गोलता है, और ये अरबी ज़बान के क्या कहलाते हैं, मुअन्नस कहलाते हैं। माना सबका आखिर है, ये फासिक के माने क्या होते हैं, गुनाहगार, अल्लाह का नाफरमान, समझ आई। और अल्लाह का नाफरमान क्या होगा, गुनाहगार होगा या सवाब मिलेगा उसे जी। जी इस्तिग़फ़ार, हम सब को गलत है जी, इस्तिग़फ़ार है, ठीक है जी। जी हाँ, असल में हमारी ज़बान उर्दू ज़बान लश्करी ज़बान है ना, हमने दाएं बाएं से इकट्ठी की है, तो उसमें अल्फाज मारूफ हो जाते हैं, हमारी ज़बान पे आ जाते हैं। अरबी ज़बान से जो अल्फाज दिए गए कोशिश करेंगे उनको अरबी ज़बान में पढ़ें, लेकिन अगर आपने किसी को इस्तिग़फ़ार कहा तो शायद लोग आपको कहें भाई क्या पढ़ रहे हो, लेकिन कुरान हकीम में आप क्या पढ़ेंगे, इख्तिलाफ। हमारे यहाँ हर मसले पर इख्तिलाफ होता है, अगर आपको मालूम हो जी। फ़कीर सब जानते हैं जी, जिसके पास कुछ ना हो, गनी जो देने वाला मालदार, खियाना इस मामले में हमारे हुक्मरान ऊपर से लेकर नीचे तक और बड़ी माल के साथ आवाम, कोई फ़र्क नहीं है, नीचे से लेकर ऊपर तक हर काम में डंडी मारना, और कुछ नहीं कर सकता तो ड्यूटी कम करेगा, जो और कुछ नहीं कर सकता नहीं, दाएं बाएं और ड्यूटी कम करेगा और कहेगा जी मैं बड़ा नेक आदमी हूँ जो है ना। और ये बात आप हजरात को मालूम होनी चाहिए कि अल्लाह तब हमें ये भी बहुत बड़ी खयानत है कि हम एक माहिदा करते हैं
रूल्स होते हैं कुछ, और हम जाके जो है ना वहाँ पर, बल्कि हमने सऊदी अरब में हमारा एक रशिश हुई और हमारे साथियों ने ये बात की कि हम जो है ना दौरान दफ्तर जो है ना वक्फा जो होता है या कुछ टाइम मिलता है तो हम वहीं पर क्या कर लेते हैं, अपना प्रोग्राम कर लेते हैं। तो हमारे नाज़िम साहब ने पूछा कि वो दफ्तर की तरफ से उसकी इजाज़त है कि नहीं, दफ्तरी टाइम है, वो दफ्तर का टाइम है कि ये आप क्या कर रहे हैं, आप लोगों को जो है ना अमानत और दयानत का दर्स दे रहे हैं और जो है ना दफ्तरी अवकात में आप प्रोग्राम या दरस कुरान भी कर रहे हैं तो आप गलत कर रहे हैं, क्योंकि वो दफ्तर का टाइम है, आपके काम का टाइम है, वो आपके दरस कुरान का टाइम नहीं है। हाँ, अगर दफ्तर की इंतजामिया ने आपको कहा हुआ है कि भाई इस टाइम आप दरस कुरान कर लो तो आपको इजाज़त दी जाती है तो ठीक है, वरना आप तो काम के वक्त में क्या कर रहे हैं, दरस कुरान या दरस हदीस कर रहे हैं, तो नेकी के बजाय उल्टा आपके क्या हो रहा है, आपने मुआहदा किया हुआ है। तो हम इससे ये ख़यानत हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा हो गई, अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे। खबीस के माने खबीस भी होते हैं और क्या होता है जी, वली के माना दोस्त भी होते हैं और साथी भी होते हैं। हाजत उर्दू ज़बान में इस्तेमाल होता है जी, जन अरबी ज़बान में किसे कहा जाता है, मकान मकान जगह, रिजवान रजामंदी, अक्सर के माने अक्सर होता है ज़्यादा, ईसा अल्लाह के एक बरगुजीदा पैगम्बर का नाम, अलवालदा वालदा अम्मी जान को कहा जाता है। अब यहाँ पर भी कुछ अल्फाज के शुरू में अलिफ लाम मौजूद नहीं है और ये वो अल्फाज हैं जो अरबी ज़बान में वैसी प्रॉपर नेम है, लिहाजा उनके शुरू में अलिफ लाम नहीं लगाया जाता जी। आगे चलें जी, अलवाद अलमिल्ला अलअज़ीम अलवालिद अलमुस्लिम अलईशा इसहाक आदम अस्सुन्नह अलहसना अत्तफसील अलहिकमा अश्शायर अलआबिद अलमिक्दार अलमुद्दा अत्तिजारा अलअहद अत्तकबीर अलउम्र अलबुख्ल। ये तमाम अल्फाज भी अगर थोड़ा सा हम अलिफ लाम हटा दें उर्दू ज़बान में इस्तेमाल होते हैं। अलवाद के माने क्या होते हैं जी, मिल्लत के माना मिल्लत मिल्लत इस्लामिया अज़ीम, आपके यहाँ रोज़ अजीम लीडर पैदा होते हैं अगर आपको नहीं मालूम हो तो, रोज़ सुबह शाम। वालिद वालिद मोहतरम, मुस्लिम अभी हमने पढ़ा मुसलमान, इशा नमाज इशा, इसहाक अल्लाह के बरगुजीदा पैगम्बर, आदम अलैहिस्सलाम, अस्सुन्ना इसके माना सुन्नत के होते हैं और इसका माना क्या होता है, तरीक़ा रास्ता तरीक़ा। हसना कहते हैं किसे, भलाई अच्छे काम को, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, तफसील किसी भी चीज़ की वजाहत। हिकमा किसे कहते हैं जी, दानाई दानाई हिकमत, क्या हिकमत से काम करो यानी दानाई से काम करो। अश्शायर तो आप सब हजरात माशाल्लाह अदब से सबको ज़ोक है जी, मेरी तरह सब बेअदब हैं, अदब से ज़ोक है ना, शायर जो होते हैं ना जो अक्सर वो आपने सुना होगा ना मशहूर लतीफ़ा के शायर आया उसने कहा जी मैं शायर हूँ, अगले ने कहा मैं बह रहा हूँ, क्योंकि शायर जहाँ होता है तो अपना कलाम क्या करता है, ज़रूर सुनाता है, तो इसलिए शायर आते लोग कहते हैं जी हम बह रहे हैं जी हम नहीं सुनते। तो आबिद किसे कहेंगे जी, इबादत करने वाले, मकदार क्वान्टिटी जिसे आप कहते हैं, और मुद्दा अरबी ज़बान में तिजारत, आहद वादा और आहद दोनों क्या हैं, एक ही मानों में इस्तेमाल होता है, इन्नल अहद काना मसूला, वादे से मुतालिक अहद से मुतालिक क्या किया जाएगा, तुमसे पूछा जाएगा। अत तकबीर अल्लाहु अकबर को तकबीर कहा जाता है, उमर हमारी उमर मेरी उम्र इतनी और आती, और बुखल किसे कहा जाता है, अल्लाह की राह में ज़कात ना अदा करने वाले को बखील और उसके अमल को बुखल कहा जाता है जी। मोहतरम मुद्दत जी हाँ वही जी, कोई और सवाल आ रहा था जी। अब इनमें जी मुअन्नस का ज़रा तायुन कर लें जी, कौन कौन से असमा मुअन्नस हैं जी, जी हाँ अशरिया जी हाँ, ये सब के सब मुअन्नस हैं, और मुअन्नस क्यों हैं, गोलता होने की वजह से सब के सब क्या हैं, मुअन्नस हैं। इनमें से बेशतर अस्मा उर्दू ज़बान में आप क्या होते हैं, इस्तेमाल कर रहे होते हैं, लिहाजा इन अस्मा को अपने जहन में बिठाना है। ये हमारा सातवां सबक है और 36 जो है ना अस्मा हर सबक के अंदर आ रहे हैं, तो 36 के हिसाब से हम काफ़ी तादाद में क्या कर चुके हैं, अस्मा को पढ़ चुके हैं। अब आते हैं जी इन अस्मा को दोबारा दोहरा दिया, देखें ये आपको उभारने के लिए कहा जा रहा है कि आपने साइंस के तमाम मजामीन में मेहनत की, किसी ने आर्ट्स के मजामीन में, किसी ने कॉमर्स के मजामीन में सीए कर लिया, बीए कर लिया जो है ना, अब आगे जा रहे हैं और उसके लिए वक्त सरमाया सब कुछ लगता है, नहीं लगता जी, लेकिन कुरान हकीम समझने के लिए कहा भी आपने इस तरह की मेहनत की,
यकीनन हम अपनी ज़िंदगियों में सबसे कम वक्त जिस किताब को देते हैं वो क्या है, ये कुरान हकीम है। और बड़ी बदकिस्मती है कि हमारे माशरे में ये सिर्फ़ और सिर्फ मुर्दों को बख्शवाने के लिए रह गई है कि अब्बा जान के मरने के बाद आप आइएगा, छोले वाले चावल खिलाएंगे और कुरान खानी होगी। दुल्हन को कुरान के साए में रुख्सत करते हैं। जिस दुल्हन ने सारी ज़िंदगी कुरान को पढ़ा नहीं होता वो कुरान के साए से रुख्सत हो गए, क्या जो है ना उसने क्या कारनामा अंजाम देना है। पूरी शादी की तकरीब खराफात से भरी हुई, सब के सब जो है ना जो दुनिया जहाँ का फसाद है, अल्लाह की नाफरमानी है, वो कर रहे होते हैं। फिर मौली साहब कहते हैं जी अल्लाह ताला नेक औलाद अता करे। अल्लाह नेक औलाद कैसे अता करे? तुमने कोई एक काम अल्लाह की फरमाबरदारी में किया तो अल्लाह ताला नेक औलाद अता करेगा ना, कैसे क्यों अता करे? ये भी कोई जो है ना अल्लाह ताला नेक औलाद। और आखिर में जी इसको कुरान के साए से रुख्सत करें। खुदा के बंदो, कुरान के साथ मजाक, कुरान के साथ खेल या कसम उठाने के लिए है और या फिर जो है ना दुल्हनों को रुख्सत करने के लिए। जिसने और ज़्यादा अहमियत दी उसने गले में तावीज़ बना के लटका लिया, बस अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। बाकी इस किताब, ये किताब इसलिए नहीं आई थी, ये आपको अर्श से उठा, फर्श से उठाकर अर्श तक ले जाने आई थी। मैंने आप अज़ा के सामने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़िया रखा था कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब बचपन में 6 ऊँट थे उनके पास, 6 ऊँट चराने जाया करते थे और 6 के 6 ऊँट जो है ना कभी एक गुम हो जाता था, कभी दूसरा गुम हो जाता था। शाम को जब वापस आते तो ख़त्ताब जो उनके वालिद थे वो भी डांटते और बहन फातिमा जो बड़ी थी वो भी क्या करते, डांटती और कहती ये क्या कर रहे हो तुम, तुम्हारे 6 ऊँट नहीं संभाले जाते। वो उमर जब कुरान का हामिल बना, कुरान को सीने से लगाया, कुरान को समझा, उस पर अमल किया तो 22.5 लाख मुरबा मील का तनहा हुक्मरान। और लॉर्ड एडवर्ड गिबन को, मशहूर मुस्तशरिक को, ये कहना पड़ा कि अगर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक उमर और मिल जाता तो दुनिया से ईसाइत का खात्मा हो जाता। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये मकाम अगर मिला तो कुरान की वजह से मिला और कोई चीज़ नहीं थी। वरना अरब, ये कुरैश, ये बनू हाशम, ये बनू उमैया, ये बनू आदी, ये बनू नजार, ये लड़ाइयों में तो पहले भी माहिर थे ना, ये लड़ते रहते थे ना। अगर आपको 100-100 साल तक लड़ते रहते थे, बहादुरी, ताकत, कुव्वत और मेहमान नवाजी, आप सब जानते हैं कि अबू जहल 100-100 ऊँट ज़बह करके हाजियों की क्या किया करता था। ये सब काम उनके पास मौजूद थे, बहादुर वो पहले भी थे जो है ना, सब काम वो करते थे। लेकिन उनको कुरान की वजह से जो इज़्ज़त मिली वो सिर्फ इस कुरान की वजह से मिली, इसके अलावा और उनके पास था ही क्या। अल्लाह के रसूल आए और उन लोगों को जो अपने बच्चियों को ज़िंदा दरगो करते थे अल्लाह ने इमाम वक्त बनाया। और मैं और आप जब आज उनका नाम लेते हैं तो मेरे और आपके जो है ना आंखें फरते अकीदा से क्या हो जाती हैं, झुक जाती हैं। ये कुरान, इसके अलावा और कुछ नहीं था। और मैंने आपके सामने पहली क्लास में हदीस पढ़ी थी, बार बार दोहराता हूँ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नल्लाह यरफ़ बिहादल किताब अक़वामन व यज़ऊ बिही आखरीन, कि इस कुरान के ज़रिए अल्लाह बहुत सारी कौमों को उरूज के आला मनाजिल पर पहुँचाएगा, जिस तरह के सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन को अल्लाह ने पहुँचाया। और इसी किताब के ज़रिए अल्लाह ताला बहुत सारी कौमों को, मिल्लतों को पस्तियों की अतः गहराइयों के अंदर गिरा देगा। आज उम्मत मुस्लिमा पूरी की पूरी आप जायज़ा लें तो पस्तियों की अतः गहराइयों के अंदर मौजूद है। एक वक्त था असद भाई, सऊदी अरब में रहकर आए शायद ना, एक वक्त मैं किसी ज़माने में करीबन 2000 में मैं रियाज के अंदर एक फ़ोटोशॉप में गया और वो वैलेंटाइन डे था, तो वो फोटोग्राफर जो था उसने मुझे कहा कि मबरूक वैलेंटाइन डे। तो मैंने उसे कहा अल्लाह अल्लाह ने अल्लाह मुसलमान हैं हम, क्या समझाया तूने हमें? कहते हैं ये पाकिस्तानी तो मनाते हैं। तो मैं पाकिस्तानी मनाते होंगे तो जो है ना मनाते होंगे, हम नहीं मनाते। मैंने कहा हम मुसलमान हैं और हमारा यहूदियों की इस रस्म और इस रिवाज से और इस चीज़ से हमारा कोई वास्ता नहीं है और ये तो बेहयाई का दिन है। अब जो 14 फरवरी को मनाते हैं, कब मनाते हैं जी? 12 को जो है ना, जो अखबार है जंग अखबार, उसमें आप अगर आप पढ़ें तो आपको मालूम होगा कि सऊदी अरब में इस मरतबा जिस जोश व खरोश से ये दिन मनाया गया उसकी मिसाल नहीं मिलती। इससे कबल ऐसा नहीं हो सकता था वहाँ पर। वहाँ पर किसी होटल में प्रोग्राम करना क्या था? ममनू था, बल्कि होटल के मालिक को गिरफ़्तार कर लिया जाता था अगर वो वैलेंटाइन डे पे कोई प्रोग्राम करेगा। लेकिन अब हमारे जो आए हैं सलमान साहब के साहबजादे, उनने आकर बेहयाई का वो दरवाज़ा खोला है कि पहले हम जब जिद्दा जाते थे और उमरा के लिए तो आगे जाकर जो है ना लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, अब वहाँ पे भी सिनेमा के बोर्ड लगे हुए, बड़े बड़े सिनेमा के बड़े बड़े बोर्ड लगे हुए हैं। और जो है ना तो ये हमारे हुक्मरान कुरान से हटेंगे तो इनको उरूज नसीब नहीं होगा, इनकी ये बादशाहतें आगे नहीं चलेंगी। ये इंशाल्लाह
پستیوں میں جائیں گے, ان کی یہ ساری بادشاہت ہیں, خود ان کے پاؤں ہاتھوں کی آؤں کی زمین بوس ہوگی. اور یہ اسی طرح دوبارہ جو ہے نا, ورنہ اس سے قبل ہی بڑے بڑے بادشاہ گزرے ہیں, یہ بڑے بڑے طاقتور گزرے ہیں. اللہ کی لاٹھی پکڑ میں جب آتے ہیں تو پھر بچنے والا کیا ہوتا ہے. اللہ نے اگر اس زمین سے تیل کے سوتے نکلے ہیں تو وہ رب ان کو کیا کر سکتا ہے, خشک بھی کر سکتا ہے. ایک لمحہ گناہوں کی وجہ سے اگر اللہ تعالیٰ نے خشک کر دیا تو ان عربوں کو تو کھانے اور کرہ اور چاول کھانے, کبسہ کھاتے ہیں, کرہ کھیلتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی تیسرا کام ہی نہیں آتا, یہ کریں گے کیا. لہٰذا عزیزان محترم, آج بھی وقت ہے کہ ہم اس کتاب کو پڑھیں, چونکہ کتاب پوری کی پوری قرآنی آیات پر مشتمل ہے, قرآنی الفاظ پر مشتمل ہے. اور باوضو ہونا جو ہے نا ہم سب کے لیے ایک مسلمان ہونے کے ناطے ویسے بھی ضروری ہے. اگر آپ نے مشہور واقعہ سنا ہو, معراج کے سفر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے تشریف لے گئے تو وہاں پر قدموں کی چاپ کی آواز سنی تو پوچھا کس کا محل ہے, کہ بلال, یہ بلال کا محل ہے. واپس آئے, پوچھا بلال کیا عمل کرتے ہو کہ تمہاری قدموں کی آواز جو ہے نا مجھ سے پہلے جنت میں سنائی دی. کہا کہ یا رسول اللہ اور تو کوئی خاص عمل نہیں کرتا, ہمیشہ کیا کرتا ہوں, باوضو رہتا ہوں. اور یہ ایک بڑی اہم سنت بھی ہے, ہمیں ہمیشہ کیا رہنا چاہیے, باوضو رہنا چاہیے. اور اسی میں برکت بھی ہے, خیر بھی ہے, اللہ کا فضل بھی ہے, اور کوئی مشکل نہیں ہوتا. تو قرآن کے لیے کم از کم لازماً ہمیں کیا کرنا چاہیے, باوضو بیٹھنا چاہیے. ان الفاظ کو دوبارہ دہرا لیتے ہیں جو ہم نے پڑھا, الاستغفار سے آگے چلیں گے جی. اس کے معنی تو آپ کو آتے ہیں, اگلا کیا ہے جی, الاختلاف, اس کے بعد کیا ہے, الفقیر کے معنی آتے ہیں, الغنی کے معنی, الخیانہ, الوالدہ, الملہ, الحسنہ, التفصیل, اور کیا ہے, الحکمہ. اب کچھ الفاظ اردو میں آئیں گے, آپ نے عربی میں اس کو کرنا ہے جی, اس کو عربی میں کیجئے جی. الوالدہ آگے جی, الشاعر, الخیانہ آگے جی, جی الگمان پڑھ لیں جی, کیا خیال ہے آپ کے یہاں, گاف ہوتا ہے جی, زن, یہ گمان نہیں پڑھیں, کیا کریں گے, زن. ہم کہتے ہیں نا اس زبان میں زن غالب کا لفظ استعمال ہوتا ہے, زن غالب, یہ وہی والا زن ہے, ہم اس کو استعمال کرتے ہیں, لیکن تھوڑا سا زن گمان, زن غالب یعنی غالب گمان یہ ہے کہ ایسا ہوا ہوگا جی. بدزنی بھی کہتے ہیں ماشاء اللہ, یہاں استعمال تو کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہم تھوڑا سا اس پہ غور نہیں کرتے. عربی زبان میں استعمال, حکمت کے معنی کیا ہوں گے جی, اور اس کو کیا پڑھا جائے گا, الحکمہ. کچھ میں سوال نمبر 3, 4, 5 یہ تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ آزاد گھر سے کریں گے, اور ہم قرآنی آیات میں ان الفاظ کو تلاش کریں گے جو ہم نے ابھی پڑھے ہیں جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئہ, اس میں کون سا لفظ ہم نے پڑھا جی, حسنۃ, اگلی آیت ہے جی, ویعلمہم الکتاب والحکمہ, کتاب و حکمہ جی, وإما تخافن من قوم خیانۃ, خیانۃ, جزاک اللہ جی, واللہ ذو الفضل العظیم, لا يستوي الخبيث والطيب, خبیث جو ہے نام نے پڑھا ہے اور اس کی ضد کیا ہو جائے گی, طیب ہو جائے گی انشاءاللہ, آگے آئے گا جی. بس الا حاجۃ فی نفس یعقوب, ہم نے آج جو پڑھا وہ کیا پڑھا جی, حاجہ پڑھا جی. وما کان استغفار ابراہیم لابی, استغفار, جزاک اللہ جی, انی ترک ملة قوم لا يؤمنون بالله, ملة, جزاك الله جی. واختلاف الليل والنهار, اختلاف پڑا اور نہار یا لیل ہم جانتے ہیں جی. آگے چلا جی, ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف, فقیر, لا تضار والدة بولدها, والدہ, اور آخری آیت ہے, وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ, وعد کا لفظ کیا ہے ہم نے پڑھا ہے. اور عزیزان محترم, یہاں پر آ کر ہمارا کیا ہوتا ہے, سبق نمبر 7 ختم ہو جاتا ہے. میری تمام شرکاء سے گزارش یہ ہوگی, اور خصوصاً جو ہے نا ہم خواتین بہنوں سے گزارش کریں گے کہ ہم یہاں پر دہرا بھی لیتے ہیں, پڑھ بھی لیتے ہیں, سمجھ بھی لیتے ہیں. اگر کسی صاحب کو کوئی لفظ سمجھ نہ آیا ہو اب تک کے اسباق میں, کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو, تو وہ سوال کر سکتا ہے. اگر ہمارے پاس وقت ہوگا تو پھر ہم آگے اگلے 8 سبق نمبر 8 کے الفاظ کو دہرا لیں گے, ورنہ جو اب تک ہم نے پڑھا ہے اس میں کوئی چیز, کوئی بات, کوئی, جو ہے نا 5 کلاسیں ہو گئیں اور
कोई चीज़ दोहरानी हो, कोई बात पूछनी हो, कोई बात समझ ना आ रही हो, कोई सवाल पूछना हो, मर्द और ख़वातीन दोनों शुरका से गुजारिश है कि इसको पूछ लें, फिर अगर नहीं तो हम आगे चलेंगे इंशाल्लाह। देख लें जी जो सवाल आपके जहन में, अपने अपने उसको देख लें, जायज़ा ले लें। जी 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 ज़ाकिरून हो जाएगा जमा अज़्ज़ाकिरा ज़ाकिरात ज़ाकिरात ज़ाकिरतानि जी ज़ाकिरात देखें ये अल्फाज जो है ना जी जब अरबी ज़बान में जमा के लिए जिस तरह आपने कुरान हकीम में पढ़ा होगा ना मुस्लिमूना भी आता है मुस्लिमीना भी आता है काफिरूना भी आता है काफिरीना भी आता है हाँ मुनाफिकूना भी इस्तेमाल होता है मुनाफिकीना भी इस्तेमाल होता है दोनों अल्फाज इस्तेमाल होते हैं दोनों का माना कोई फ़र्क माना में इसके कोई फ़र्क नहीं है क्यों इस्तेमाल होता है कब मुनाफिकूना इस्तेमाल करेंगे कब मुनाफिकीना इस्तेमाल करेंगे वाउ नून या नून ये इंशाल्लाह अगले असबाक में तफसील के साथ आएगा तो वहाँ पर इंशाल्लाह ये फिक्स हो जाएगा। इतनी बात ज़्यादा कि दोनों अल्फाज जमा के लिए आते हैं इससे माना पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिस तरह किसी लफ्ज़ के आखिर में पेश के बजाय ज़बर आ जाए ज़बर की जगह ज़ेर आ जाए तो उस लफ्ज़ का माना तब्दील नहीं होता तो ये वाउ नून और या नून भी आए तो माना में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस ये इतनी सी बात अभी याद रखें इंशाल्लाह आगे जाएंगे तदरीजन तो ये बात समझ में आ जाएगी। जी कोई और साहब कोई सवाल तशदीद नहीं जी तशदीद शायद मैं समझा नहीं पाया तशदीद के बारे में मैंने ये बताया था कि तशदीद अलिफ लाम के बाद बाज़ अस्मा के ऊपर तशदीद डब्ल्यू की तरह का हर्फ होता है और बाज पर नहीं होता। जब तशदीद वाला तशदीद मौजूद हो तो लाम को लिखा जाता है पढ़ा नहीं जाता अलिफ लाम लिखा जाता है लाम पढ़ा नहीं जाता। मसलन अशम्स क्या पढ़ा जाता है लाम नहीं पढ़ा जाता अशम्स शीन पढ़ा जाता है और जब ये तशदीद नहीं होगा तो फिर लाम को क्या किया जाएगा लिखा भी जाएगा और पढ़ा भी जाएगा अल किताब अल कलम। और मैंने आप हज़रात से गुजारिश की थी कि हमने इस पर बहुत ज़्यादा ज़ोर इसलिए भी नहीं दिया था कि हमें तो कुरान हकीम में सब कुछ क्या होगा हमारे सामने लिखा हुआ आएगा ना ये अलिफ लाम के बाद और हम पढ़ते वक्त ये गलती नहीं कर रहे होते सिर्फ नूरानी कायदा पढ़ के ही हमें अंदाज़ा हो रहा था कि यहाँ पर इसको क्या पढ़ना है लाम को पढ़ना है या नहीं पढ़ना है। ये अल्लाह तबारक व ताला का वो करम है वो एहसान है जो हम पर है कि हम कुरान हकीम को एक नूरानी कायदा पढ़ने के बाद कुरान करीम की तिलावत कर रहे होते हैं। ऐसा ही है नहीं सब ने कुरान कायदा ही पढ़ा था ना जी और तिलावत कर रहे होते हैं। दुनिया की किसी और किताब को आपने उसका पहला कायदा पढ़ने के बाद नहीं पढ़ा होगा और न पढ़ सकते हैं। ये अल्लाह ताला का एक कलाम है मौजज़ा है जिस तरह कुरान करीम की तिलावत हम सिर्फ नूरानी कायदा पढ़कर कर सकते हैं इस तरह बहुत कम वक्त में हम कुरान हकीम को समझ कर भी पढ़ सकते हैं। लेकिन बहरहाल कोई भी काम मनसूबाबंदी के साथ होता है टाइम और वक्त के साथ होता है। अगर आपने इसके लिए वक्त दिया होता तो मैंने गुजारिश की थी ना कि ये एक कोशिश है हमारी हम कोशिश कर रहे हैं कि स्कूल्स के अंदर भी इस निसाब को शामिल किया जाए कि हमारा बच्चा जब पहली क्लास से मैट्रिक में आए तो मैट्रिक के बाद वो कम से कम कुरान हकीम का तर्जुमा कर रहा हो। हमारे यहाँ बहुत सारी मसाजिद में मदारिस में हिफ्ज की क्लास होती है बच्चा हाफिज़ तो बन जाता है लेकिन उसे कुरान करीम के एक लफ्ज़ का तर्जुमा नहीं आ रहा होता उसने कुरान करीम याद कर लिया होता है ये अल्लाह का करम है मौजज़ा है वो याद कर लेता है लेकिन हम चाह रहे हैं कि वो बच्चे भी जो है ना कुरान हकीम को क्या करें समझें। तो इस कोर्स को हमने जो है ना कोशिश की है और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान नेवी पाक बहरिया ने अपने तमाम स्कूल्स में इसको बतौर निसाब क्या किया है शामिल किया है और मुख्तलिफ स्कूल्स इदारे जिन जिन को बात समझ में आ रही है। असल मसला कोर्सेज बहुत सारे हैं लेकिन इस कोर्स के अंदर बच्चे पर कोई इजाफी बोझ नहीं आता कि वो क्या करे घर जाकर होमवर्क करे या याद करे या जो इस तरह बाकी सब्जेक्ट होते हैं तो कोई बोझ नहीं आता। तदरीजन आहिस्ता आहिस्ता पहली क्लास दूसरी क्लास हम तो जो है ना आपको एक साल में कोर्स करा रहे होते हैं वो तो 10 साल है तो बच्चा आहिस्ता आहिस्ता ख़ुद ब खुद कुरान हकीम की तरफ जाएगा और उसे उस कुरान हकीम का तर्जुमा आ रहा होगा। ये एक इनकलाबी कदम उठाया है और हम आप हज़रात से भी गुजारिश करते हैं कि तमाम शुरका
जो जो यहाँ पढ़ रहे हैं अगर उनके बच्चे उनके साथ नहीं आ रहे, घर से जो है ना ख़वातीन नहीं आ रही, तो घर में जाकर इसी सबक को अपने घर में क्या करें, रिवाइज़ करें, अपने घर वालों को बिठा के क्या करें, पढ़ाएं। इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप नहीं बता सकते, वो जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसको आप छोड़ दीजिए, उसको नहीं, सिर्फ मुअल्लिमुल कुरान ये अल्फाज आप पढ़ाएं और इसी को आप लेके चलें। रोज़ाना एक सबक या हफ्ते में कम से कम एक दिन तो जो है ना हम बच्चों के साथ होते हैं, कोई एक सबक रोज़ाना क्या करें। और इंशाअल्लाह रमज़ान मुबारक के महीने में आप हज़रात को मालूम होगा कि आप आहिस्ता आहिस्ता भी इसको पढ़ाएंगे, एक सबक रोज़ाना पढ़ाएं, पढ़ें हफ्ते में, पढ़ें डेढ़ हफ्ते में पढ़ें, आप चलें आगे, आपको इंशाअल्लाह रमज़ान मुबारक में महसूस होगा कि हम बहुत सारी चीज़ों को समझ रहे हैं। और मैंने गुज़श्ता क्लास में भी ये बात कही थी, मैं दोबारा ये बात कह रहा हूँ कि हम कोई थ्योरी में नहीं है कि यार थ्योरी की और जो है ना ले गए, ये प्रैक्टिकली तमाम तजर्बात से हमने गुजारा है इसको। और डॉक्टर उबैद साहब तो इसको काफ़ी अरसे से कर रहे थे, जब हमें उन्हें से मुलाकात हुई, बात हुई और हमने इसको किया, तो हमने ख़ुद प्रैक्टिकली इसको किया है। हमने कराची में इसको एक साल तक बतौर प्रैक्टिकल आजमाया क्लासेस में, बच्चों के साथ, ख़वातीन के साथ, मर्दों के साथ, कम पढ़े लिखे लोगों में, बड़े लोगों में, बच्चों में, सब के आजमाया कि वाकई ये किताब जो हमारा नतीजा है, जो हम चाह रहे हैं वो नतीजा, वो रिज़ल्ट हमें मिल रहा है या नहीं मिल रहा। अगर मिल रहा है तो फिर इस चीज़ को क्या किया जाए, आगे बढ़ाया जाए। और हमने इसको प्रैक्टिकली जब आजमाया तो हम इस नतीजे पर पहुँचे। हालांकि जब हमारी मीटिंग हुई थी, और आज भी हमारे साथी हैं मौलाना खलील रहमान चिश्ती साहब इस्लामाबाद से होते हैं, वो आज भी जो है ना अभी भी इस बात को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। हमारे भी असाज़ा ने कहा था कि हम नहीं कर सकेंगे। और हम जब मदारस में बात करते हैं तो मदारस के उलमा जो है ना वो कहते हैं नहीं हो सकता बगैर ग्रामर के, तो हमारी बात को मानने के लिए तैयार नहीं होता। हम उन्हें कहते हैं आप प्रैक्टिस करके देख लें, एक प्रैक्टिकल करते हैं, हो गया तो अल्हम्दुलिल्लाह, ना हुआ तो आपको भी पता चल जाएगा, हमें भी पता चल जाएगा भाई एक चीज़ जो है ना नहीं हो रही। तो हमारे असाज़ा अभी इसको करने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन हमने जब शुरू किया तो अल्हम्दुलिल्लाह अब सबका इत्मीनान कल्ब हो गया है कि इंशाअल्लाह हम इसको कर सकते हैं। तो ऐज़ान मोहतरम आहिस्ता आहिस्ता हम जाएंगे, लेकिन मैं आप हज़रात को यकीन दिलाता हूँ कि अगर हज़रात ने क्लास में अपनी आमद को यकीनी बनाया तो यकीन। और जो हज़रात नहीं आ रहे, मसलन जो है ना आसद भाई के पास नंबर होगा, कुछ हज़रात मुझे ऐसे लग रहे हैं कि जो गुज़श्ता क्लास में थे आज नहीं है, तो उन हज़रात से मेरी गुजारिश होगी अगर आप किसी शरई उज़र की वजह से, किसी भी मसले की वजह से क्लास को मिस कर देते हैं, तो इसमें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। इस क्लास में आपको ये अल्फाज आगे जाकर इतनी दफ़ा दोबारा दोहराए जाएंगे कि आपको याद करने में कोई मसला नहीं होगा। दो क्लासें भी छूट जाएँ, तीन क्लासें छूट जाएँ और फिर उसके बाद नहीं आता, तो आप तन्हाई में अलग फ़ोन पर, व्हाट्सअप पर पूछ सकते हैं, भाई ये बात समझ में नहीं आया, हमें समझा दिया जाए। समझाना हमारा काम है, समझ कर जाना आपका काम है, और फिर अमल करना हम दोनों का काम है। अल्लाह ताला से दुआ है कि मौला करीम मुझे और आपको कुरान और सुन्नत पर अमल करने वाला बनाए।